किधर? इधर से ही है। कौन सा रास्ता इधर से जाना है? अरे बोलना, मुंह खोलना रे भाई। ज्यादा कम किस में चलना पड़ेगा? कम चलना किस में पड़ेगा? उधर हमको लग रहा है उधर है। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो आज हम आए हैं नवम फॉल्स। ये रहा लोकेशन। अभी हम लोगों को एक नदी पार करना है, उसके बाद आएगा फॉल्स। यहाँ पे आप लोग लाइन अप देख सकते हैं। आज 5 बाइक है। और सोनू भाई कैसे हो? सब जबरदस्त है बाबा। हाय गाइस, हेलो हेलो, हे हेलो बोलो। भाई इधर आओ, फोटो ले लो। तो ये हमारे गाइड है, नाम पूछना पड़ेगा। इधर आओ, इधर आओ। अरे यूट्यूब में आएगा यार। इधर आओ, इधर आओ। फेमस कर दे रहे तुमके। ये हमारे गाइड है यहाँ के लोकल। अपना नाम बताओ बाबू। आशीष मुंडा। आशीष मुंडा। आशीष मुंडा जी हम लोग को लेके जा रहे हैं नवम फॉल्स की तरफ। चलो आशीष भाई, आगे आगे चलो आप। पूरा हमारा गाइड एकदम हल्के में पूरा टाइट है। हेवी टाइप से साउंड बॉक्स लिए हुए हैं। नचाते पब्लिक डिमांड पे ले जाते हैं। आज हमारे साथ बहुत ही खतरनाक कमेंटेटर हैं सोनू भाई। आज ओनिंदो भाई आए नया नया जूता पहन के वुडलैंड का खेत में, जो कि चांद में जाने वाला है। खेतों में इस्तेमाल किया जा रहा है, पानी में इस्तेमाल किया जा रहा है। ओहो, ये तो रिवर क्रॉसिंग है। वाटर क्रॉसिंग है, रिवर क्रॉसिंग लद्दाख का। वेरी नाइस, वेरी नाइस एक्सपीरियंस। खेतों के बीच से होते हुए जाना है। जूता पूरा गीला हो चुका है, बट कोई नहीं। सोनू भाई एकदम ठीक किया है, चप्पल में आ गया है। सोनू भाई आज आए हैं चप्पल में। पता था हमें कि ये जगह खेतों में है, इसीलिए पूरा इस्तेमाल करते हुए अपने चप्पल का। ये देखिए Slide. फ्लिप फ्लॉप्स। फ्लाइट ऑलवेज गो वाइट। यहाँ पे एक भाई सेविंग कर रहे हैं बढ़िया एकदम नदी में। जोश में अभी को आना था, चप्पल में आया, उसने चप्पल में नहीं आया, जूता में आया। कितना बड़ा गलती किया है। चप्पल में आया। अब तो लगता है चप्पल में गया। वही तो बोल रहे, हमेशा चप्पल में जाना था। आज गलत दिन तुम जूता पहना है। इतना मजा नहीं आएगा तुम लोगों को। बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे हम लोग को भी। जहाँ मन तहाँ चुतिया काटा जा रहा है।
लोग जब साथ है तो किस बात की। चलो धीरे धीरे आओ। वहाँ पकड़ना, डंडा पकड़ ले, मांस मांस। चलो ना, आओ ना तुम। हाँ बस, आजा भाई, पकड़ ले। वो भाई जूता में है, तुमको जरूरत है पकड़ने की। यही सब चीज खेला जूता बनाऊंगा। वही ना, हमको भी लेना है जी। हम अभी वो लेंगे, क्या बोलते हैं आप, नहीं लेग गार्ड लेंगे, क्या बोलते हैं, नी गार्ड। ये हम लोग नवम वाटरफॉल पहुंच चुके हैं। बहुत ही अल्टीमेट फॉल है, छोटा सा ही है लेकिन बहुत ही मज़ेदार है। अभी आप लोग को दिखेगा। What the fuck? ये है जल जला। गाइड का फोटो दिखाओ, गाइड का। ये हमारे गाइड बहुत मेहनत करके हम लोग को लेके आए हैं नवम फॉल्स में। मेरा पूरा जूता गीला हो चुका है। वाह क्या फॉल है। तो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो फाइनली हम नवम फॉल्स पहुंच चुके हैं। वैसे ये व्लॉग में थोड़ा लेट शूट कर रहा हूं क्योंकि हम लोग ऑलरेडी नहा चुके हैं। तो पीछे आप लोग फॉल्स देख रहे हो, तो छोटा सा ही है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, बट काफ़ी मज़ेदार है, लोकेशन बढ़िया है। तो शुभम भाई, कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस? मतलब ये मेरे लिए पहला एक्सपीरियंस था अच्छा। अननोन वाटरफॉल को एक्सप्लोर करने का। एंड रियली इट्स अप्रिशिएबल, मतलब कि आपको यहाँ पे ज़्यादा ट्रैकिंग करने की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पे ज़्यादा बस ये आज 600-700 मीटर है, उसके बाद एक खूबसूरत आपको वाटरफॉल मिल जा रहा है एंड ज़्यादा दूर भी नहीं है। एंड द बेस्ट पार्ट इज बहुत कम लोगों को इस बारे में पता है। तो आई थिंक ये वाला वीडियो से बहुत जन को नॉलेज भी मिलेगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। यहाँ पे आपका बहुत सारे यहाँ पे जो लोकल जो लोग यहाँ पे सिर्फ फार्मिंग के ऊपर डिपेंडेंट है, मे भी इसके कारण उन लोगों को नया एक जॉब मिलेगा, जैसे यहाँ पे टूरिस्ट स्पॉट अगर बन गया तो सही है, सही है, एक्चुअली गुड। एंड यहाँ पे आपका ज़्यादा पानी भी आपका अच्छा खासा ठंडा है, तो ये भी इंजॉय सही है। थैंक यू शुभम भाई। ये रहा लोकेशन गाइस, बहुत ही बेहतरीन है। आप लोग आओ यहाँ पे एक बार। थोड़ा सा आप लोगों को 1-2 खेत पार करना पड़ेगा पैदल चल के, बट इट्स फाइन, किया जा सकता है। यहाँ पे हमारे साथ अभी भाई हैं। कैसा रहा अभी भाई, सोनू भाई, अनिंदो भाई, आप लोगों का एक्सपीरियंस? बहुत मजा आया यहाँ पे नहा के, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। जय माता दी, लेट्स रॉक, सबके घर में लेट्स रॉक।